अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना पाकिस्तान यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद जी। दोस्तों वास्ते अज लैके आए जी मैसी فرگوسن का 240 मॉडल आ 2013। टोटल जैनवन ट्रैक्टर आ, ٹوبہ टेक सिंह अवेलेबल आ ते मुनासिब जी ट्रैक्टर की मालक डिमांड कर रहे आ। अगर किसी दोस्त नूं ट्रैक्टर पसंद आ जाए तो इहदी वीडियो की डिस्क्रिप्शन इस ट्रैक्टर के मालक का राबता नंबर मैं लिख दांगा, ਉੱਥੋਂ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਨਾਲ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰਕੇ ਤੇ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜੇ ਜਿਤਨੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਇਸ ਟਰੈਕਟਰ ਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਟਰੈਕਟਰ ਦੇ ਮਾਲਕ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰ ਲਓ। ਅਗਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟਰੈਕਟਰ ਪਸੰਦ ਆਵੇ ਤੇ ਟਰੈਕਟਰ ਨੂੰ ਪਰਚੇਸ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੇ ਦੋਸਤੋ ਵੀਰੋ, ਮਾਲਕ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਟਰੈਕਟਰ ਜਿਹੜਾ ਰੰਗ ਵਾਈਜ਼, ਚੇਸੀ ਵਾਈਜ਼ ਤੇ ਮਰਗਾਡਾਂ ਦਾ ਰੰਗ ਟੋਟਲ ਜੈਨਵਨ ਆ, ਪੂਰਾ ਜੈਨਵਨ ਟਰੈਕਟਰ ਆ। ਪੂਰੇ ਟਰੈਕਟਰ ਨੂੰ ਚਾਬੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ। पूरा 14 ने ट्रैक्टर आ, 14 ने रंग आ, 14 ने इंजन आ। पूरा ट्रैक्टर नूं चाबी नहीं लगी, मतलब आ भी ट्रैक्टर सारा जैनवन आ ते सारा A1 आ। ते टायरां दी कंडीशन दी जिहड़ी आ वो भी 14 ने आ। पिछले टायर इहदे अच्छी कंडीशन विच आ ते 14 ने मालक कह रहा। ते बाकी तुसीं दोस्तां ने वेख के लैना जी ट्रैक्टर, अपना वेख तक के अपनी समझ नाल लैना जी। तो यह रिमां की कंडीशन तो टायरां की कंडीशन तुसीं वेख सकते हो जी। तो बाकी ट्रैक्टर साफ सुथरा जी, लुक वाइज सोहना जी। यह बैक साइड तो भी तुसीं चेसी का रंग भी वेख लो, लिंकां शिंकां तो बैक साइड तो सोहना साफ सुथरा ट्रैक्टर आ। तो ٹوبہ टेक सिंह का ही नंबर लगा, इनू 15 का नंबर लगा होया जी। मॉडल 2013 जे। तो ٹوبہ टेक सिंह ही वेखना पैना दोस्तों नूं। तो 7,25,000 मालक डिमांड कर रहा, हो सकता मौके पर कमी पेशी भी करे। तो बाकी दोस्तों नूं गुजारिश है जी, मेरे चैनल नूं लाइक सबसक्राइब शेयर जरूर कर दिओ। तो दोस्तों ने अपना ट्रैक्टर जिहड़ा वेख तक के लैना जी। मेरा काम आ तुहाडे तक इनफॉर्मेशन देना, दसना कि ट्रैक्टर विकण वाला इत्थे खड़ा। तो बस गुजारिश है जी, बस अगली वीडियो तक इजाज़त दे दिओ। अल्लाह हाफिज़।